Present teacher. हेलो चैंपियंस, आज हम लोग चैप्टर 7 द ओ साउंड स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, ओ साउंड मींस ओ का साउंड क्या होता है। चलिए हम लोग ओ का साउंड पहले देखते हैं। ये क्या है स्टूडेंट्स? ये है ओ, और इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? इसका साउंड होता है ओ। ओ क्या बोलेंगे? ओ। अंडरस्टूड? अब स्टूडेंट्स चलिए आज का जो टॉपिक है उस पे हम लोग देखते हैं क्या करना है। रीड अलाउड। रीड दैट मीन्स पढ़ना, अलाउड दैट मीन्स जोर से। स्टूडेंट्स ये क्या है? वर्ड दिया हुआ है, इस वर्ड को क्या करना है? जोर से पढ़ना है। चलिए हम लोग रीड करते हैं वर्ड को। डी ओ जी, डॉग। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ड ओ ग, डॉग। नेक्स्ट क्या स्टूडेंट्स? एफ ओ जी, फॉग। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? फ ओ ग, फॉग। नेक्स्ट क्या है? एल ओ जी, लॉग। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ल ओ ग, लॉग। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? जे ओ जी, जॉग। साउंड क्या होगा? ज ओ ग, जॉग। एफ आर ओ जी, क्या बोलेंगे? फ्रॉग। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? तो स्टूडेंट्स यहाँ पर इस दोनों लेटर को एक साथ बोलेंगे, ये दोनों कॉन्सोनेंट को एक साथ बोलेंगे। फ्र ओ ग, फ्रॉग। स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लोग ओ साउंड रीड किए हैं। अब इसको एक बार क्या करेंगे स्टूडेंट्स? तो साउंड के साथ हम लोग एक बार फिर से रीड करेंगे। ड ओ ग, डॉग। फ ओ फ ओ ग, फॉग। ल ओ ग, लॉग। ज ओ ग, जॉग। फ्र ओ ग, फ्रॉग। स्टूडेंट्स डी ओ जी, डॉग। एफ ओ जी, फॉग। एल ओ जी, लॉग। जे ओ जी, जॉग। एफ आर ओ जी, फ्रॉग। स्टूडेंट्स सबके लास्ट में क्या है? ओ जी, ओ जी, ओ जी, ओ जी, ओ जी। मीन्स स्टूडेंट्स क्या है ये? तो स्टूडेंट्स यहाँ पर सब हम लोग क्या स्टडी किए थे प्रीवियस क्लास में? प्रीवियस क्लास में हम लोग स्टडी किए थे कि फर्स्ट लेटर सबका डिफरेंट हो और लास्ट लेटर सबका सेम हो तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है राइमिंग वर्ड्स। मीन्स स्टूडेंट्स ये टोटल एक दूसरे का क्या है? राइमिंग वर्ड्स है। अंडरस्टूड? नेक्स्ट देखते हैं क्या है। सी ओ बी, को। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? को ओ ब, को। नेक्स्ट क्या है? एम ओ बी, मॉम। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? म ओ ब, मॉम। नेक्स्ट क्या है? आर ओ बी, रॉब। साउंड क्या होगा? र ओ ब, रॉब। नेक्स्ट क्या है? एस ओ
नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? के एन ओ बी, नो। क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स? नो। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर नो बोल रहे हैं, इसका साउंड नहीं आ रहा है, क्यों? तो स्टूडेंट्स कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसका फर्स्ट लेटर का साउंड हाइड कर दिया जाता है, मीन्स छुपा लिया जाता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर के का साउंड हम लोग रीड नहीं करेंगे, इसको सीधे क्या बोल सकते हैं हम लोग? इसको बोल सकते हैं न और ब, नो, न और ब, नो। एक बार साउंड के साथ हम लोग फिर से इसको रीड करते हैं, क और ब, को, म और ब, मो, र और ब, रो, स और ब, सो, न और ब, नो। COB cob, MOB mob, ROB rob, SOB sob, KNOB no। स्टूडेंट्स सबके लास्ट में OB लगा हुआ है, तो ये क्या हुआ स्टूडेंट्स? फर्स्ट लेटर सबका डिफरेंट होना चाहिए और लास्ट लेटर सेम होना चाहिए। उसको क्या करेंगे? उसको कहेंगे हम लोग राइमिंग वर्ड्स। मीन्स स्टूडेंट्स ये क्या है? एक दूसरे का राइमिंग वर्ड है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है स्टूडेंट्स? COT, कोट। क्या बोलेंगे? कोट। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? क और ट, कोट। नेक्स्ट क्या है? HOT, हॉट। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ह और ट, हॉट। नेक्स्ट देखते हैं क्या है स्टूडेंट्स? POT, pot, प और ट, pot। नेक्स्ट क्या है? TOP, top। क्या बोलेंगे? TOP, top। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ट और प, टॉप। ये क्या है स्टूडेंट्स? ओ साउंड वर्ड है, इसलिए यहाँ पर हम लोग शो कर देते हैं। ये क्या है? ओ मीन्स कौन सा साउंड वर्ड हुआ? ओ साउंड वर्ड हुआ। ट और प, टॉप। नेक्स्ट देखते हैं क्या है? LOG, लोग। LOG, लोग। साउंड क्या होगा? ल और ग, लोग। KNOT, क्या बना? नॉट। क्या बोलेंगे? नॉट। स्टूडेंट्स मैंने अभी भी यहाँ पर बताया है कि कुछ वर्ड्स होते हैं जिसमें आपको फर्स्ट लेटर को क्या करना पड़ता है? हाइड करना पड़ता है, मीन्स छुपाना पड़ता है। उसका प्रोनाउंसिएशन हम लोग नहीं करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर। इसलिए क्या होगा? इसको हम लोग क्या बोलेंगे? न और ट, नॉट। न और ट, नॉट। नेक्स्ट क्या है? DOT, डॉट। DOT, डॉट। साउंड क्या होगा
इसको रीड करते हैं। क अ ट कोट, ह अ ट हट, प अ ट पट, ट अ प टॉप, ल अ ग log, न अ ट not, ड अ ट dot, cot cot, cot means चारपाई, चारपाई, cot means चारपाई। hot hot, hot that means गर्मी, गर्म। pot pot, that means बर्तन। top क्या पढ़ेंगे? टॉप। log log, knot not, dot dot। नेक्स्ट देखते हैं क्या है स्टूडेंट्स, और ये क्या है? सबके लास्ट में OT लगा हुआ है, इसलिए इसको क्या पढ़ेंगे? तो स्टूडेंट्स ये आपका क्या है? राइमिंग वर्ड्स है। अंडरस्टूड? नेक्स्ट देखते हैं क्या है? BLOCK, क्या बोलेंगे? ब्लॉक। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ये क्या होता है? ब्लॉक अ क, क्या बना? ब्लॉक, ब्लॉक अ क ब्लॉक। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? CLOCK, क्या पढ़ेंगे? क्लॉक। और क्लॉक मीन्स क्या होता है? तो क्लॉक मीन्स होता है घड़ी। स्टूडेंट्स यहाँ पर साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? इसको क्या करेंगे? क्लॉक, दोनों कंसोनेंट्स को एक साथ बोलेंगे। क्लॉक अ क, क्लॉक, क्लॉक अ क क्लॉक। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? FROCK, फ्रॉग। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? फ्रॉग अ क फ्रॉग, फ्रॉग अ क फ्रॉग, फ्रॉग। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? LOCK, लॉक। क्या पढ़ेंगे? लॉक। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ल ल अ क लॉक, ल अ क लॉक। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स? ROCK, रॉक। साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? रॉक, र अ क रॉक। फिर से सुनिए स्टूडेंट्स, र अ क रॉक। अब स्टूडेंट्स इसको हम लोग एक बार साउंड के साथ फिर से रीडिंग करेंगे। स्टूडेंट्स ये दोनों लेटर्स को पढ़ा जाता है, और इसको तो दोनों को एक साथ बोलेंगे। क्या होगा? ब्लॉक अ क ब्लॉक, क्लॉक अ क क्लॉक।
BLOCK block, CLOCK clock, FROCK frog, LOCK lock, ROCK rock, block, clock, frog, lock, rock। तो स्टूडेंट्स ये था वो साउंड वर्ड्स कैसे रीड किया जाता है, उसका प्रोनाउंसिएशन कैसे किया जाता है, ये हम लोग स्टडी किए हैं। आई होप स्टूडेंट्स ये आपको समझ में आया होगा। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।